टोहाना के पारुल हॉस्पिटल में लगने जा रहा है फ्री कैंप। आने वाली 9 नवंबर दिन रविवार को टोहाना के पारुल हॉस्पिटल में लगने जा रहा है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कैंप, जिसमें ओपीडी रहने वाली है बिल्कुल फ्री और जांचों पर मिलेगा 15% तक का ऑफ। इस कैंप में डॉक्टर मनीष बिल्कुल फ्री ओपीडी देखेंगे, जिसमें नाक कान गले की प्रॉब्लम्स के लिए आप इस कैंप में आ सकते हो। इस कैंप में डॉक्टर पारुल मेडिफेशियल, हाइड्राफेशियल, हेयर ट्रांसप्लांट और लेजर जैसे ट्रीटमेंट 15% ऑफ के साथ देंगे। और डॉक्टर आजाद सिंह जो कि सर्वोदय हॉस्पिटल से आ रहे हैं, फेफड़ों, छाती, पुरानी खांसी, पुराने बुखार जैसी अगर आपके प्रॉब्लम से जूझ रहे हो तो इस कैंप में जरूर पहुंचे। आने वाली 9 नवंबर दिन रविवार, समय रहने वाला है सुबह 10 बजे से 2 बजे तक।